आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा डीडीए की टाइपिंग के बारे में। बहुत बच्चों का क्या डाउट है अभी बताता हूं, ठीक है। लेकिन उससे पहले यार अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कर देना और चैनल भी सब्सक्राइब कर देना। अब यहाँ पे देख लेते हैं डाउट यहाँ पे क्या है। डाउट यहाँ पे ये कि था पूछ रही डीडीए की जो टाइपिंग है उसमें दोनों देनी है या एक देनी है, ठीक है, हिंदी या इंग्लिश या फिर दोनों। बहुत बच्चों का डाउट यही आ रहा है। मैंने जब भी वीडियो बनाई थी डीडीए से रिलेटेड तो उसके नीचे वैसे यही क्वेश्चन रहता है, क्या टाइपिंग इसमें दोनों में देनी है एक में देनी है। वैसे जनरल सी बात है एक में देनी है, पर मैं आपको प्रूफ दूंगा कि इन्होंने एक में ही मांगी है। अब बताता हूँ, तो ये यहाँ पे देख लेते हैं, ठीक है। देखो डीडीए का है पूरा, आप देख सकते हैं यहाँ पे। मैं इसे थोड़ा सा छोटा भी कर देता हूँ, ठीक है। ये डीडीए का है। अब मैं आपको प्रूफ क्या देने वाला हूँ, देखो मैं यहाँ पे डीएसएसबी के फॉर्म पे आया, ठीक है। देखो सॉरी डीडीए के फॉर्म पे आया, ठीक है। देखो डीडीए का ही है, यहाँ पे पोस्ट कोड भी आ रहा है, ठीक है, जूनियर सेक्रेटरी असिस्टेंट, ठीक है। पूरा आप देख सकते हो। ये फॉर्म अभी मतलब ये फॉर्म मैंने ऐसे फिल किया था, ठीक है, दिखाने के लिए कि कैसे हम फॉर्म फिल कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद हम आते हैं यहाँ पे, आपका दिखा देता हूँ मैं आपको। अगर मैं आपको यहाँ पे आता हूँ कि क्वालिफिकेशन डिटेल पे, मैंने यहाँ पे क्वालिफिकेशन डिटेल पे किया भाई। यहाँ पे आ गई, क्या नाम है आपका, मैट्रिकुलर की आ गई, ये आपकी 12th की आ गई, ठीक है। उसके बाद देख लेते हैं, अब इस नीचे एक ऑप्शन आ रहा है यहाँ पे वर्क एक्सपीरियंस डिटेल, डू यू हैव अ टाइपिंग स्पीड 35। अब इन्हें यहाँ पे हम छोड़ देते भाई, इन्होंने यहाँ पे अब छोड़ो। अब उसके बाद देख लेते, देखो यहाँ पे है, यहाँ पे आपका ये देखो, ठीक है, प्लीज सिलेक्ट मीडियम ऑफ लैंग्वेज फॉर स्किल टेस्ट, कि आप अपना जो स्किल टेस्ट यानी कि टाइपिंग है वो किस मीडियम में देना चाहते हो। हिंदी में मैं इसे जूम कर देता हूँ, बहुत बच्चों को नहीं दिख रहा होगा, ठीक है। अब काफी जूम कर दिया, अब तो मेरे हिसाब से दिख ही जाएगा, ठीक है। प्लीज सिलेक्ट मीडियम ऑफ लैंग्वेज फॉर स्किल टेस्ट, ठीक है। यहाँ पे देख रहे थे इंग्लिश या फिर हिंदी, आपको इंग्लिश में देना है टाइपिंग टेस्ट या फिर हिंदी में देना है। देखो दोनों का यहाँ पे ऑप्शन था ही नहीं, या तो इंग्लिश सिलेक्ट होगा या फिर हिंदी सिलेक्ट होगा, ठीक है। एक ही चीज देते हो आप, जनरल सी बात है। वैसे इसमें थोड़ा सा डाउट ये था कि हिंदी, इसमें बहुत बच्चों का डाउट ये था दोनों में देनी है, ठीक है। मैंने आपको बता दिया इसमें एक में ही देनी है, या तो आप हिंदी में दे सकते हो या आप इंग्लिश में दे सकते हो, दोनों में से कोई भी एक, ठीक है। जो आप यहाँ पे चूज करोगे वो यहाँ पे आप टाइपिंग टेस्ट दोगे, ठीक है। तो कोई भी डाउट हो नीचे कमेंट में पूछ लेना। अब मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए